Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Sabaha Khan and I'll be hosting today's event. Welcome to HU Live Sessions, where we interact with leaders from the society, from academia to industry, from politics to philosophy. HU Live Session invites accomplished individuals to share their struggles and their success stories with the youth of Pakistan. Ijwari University Facebook page has 2.3 million followers from all over the world. So, I would like to welcome everyone who is joining today's live session. Ijwari University is among the leading university in Pakistan, chartered by the government and recognized by the HEC. HU is a place of learning and research from undergraduate to doctorate degree programs in several multiple disciplinary fields of knowledge. HU alumni are serving the nation across Pakistan and world over. Ladies and gentlemen, today we have a very special guest speaker with us who will discuss Kashmir's current issues and how the youth of Pakistan can support Kashmir during this scenario. Kashmir has been source of conflict between India and Pakistan for more than 70 years. I would like to introduce our today's panel. First of all, Professor Dr. Muhammad Khalid Pervez Saab. He is the rector of Ijwari University. He has an illustrious career in academia and research spanning over 50 years. Then, Professor Zafar Iqbal. He is a writer and he is one of the most famous activists educationalist. Then Mrs. Vishal Yasin Malik. She is a chairperson of a peace and cultural organization. She is a wife of great leader Mr. Yasin Malik, who has dedicated his life and struggles to bringing peace and security to the people of Kashmir. Ms. Vishal, we are honored with your presence. I would like to request Professor Dr. Khalid Pervez to share his comments regarding Kashmir. Kashmir front issues. Sir, please. Bismillahirrahmanirrahim. It is my pleasant duty to welcome Mohtarma Mashal Yasin Sahiba and Zafar Iqbal Sahib. On behalf of Honorable Chairman of Ijwari University Board of Governors and on my personal behalf, I am extremely thankful to Mohtarma Mashal for her second visit to the Ijwari University. One, when physically she came there in Ijwari University and spoke about the Kashmir issue, and the second, when it's on, so she is here with us on online. Kashmir issue ke bare mein mujhe एक दो बातें कर रहा है. आप बहुत अच्छा बोलते हैं उस पर और कश्मीर इशू को जिस तरह आप उजागर करते हैं शायद ही कोई दूसरा कर सके, लेकिन मैं उससे थोड़ी सी बैकग्राउंड में जाना चाहूँगा. बिफोर पार्टीशन में जब ये कश्मीर इशू क्रिएट हुआ तो हिंदुस्तान जिसकी तकसीम दरपेश थी अंग्रेज को, वो एक यूनिट कभी भी नहीं रहा. और ये बात चर्चिल ने एक दफ़ा नेहरू गांधी और कायद आज़म को मुखातब करते हुए कही थी कि इन वकीलों को कोई बतलाए कि हिंदुस्तान तो कभी था ही नहीं, ये तो हमने बनाया है. तो ये वाकई बात बहुत हद तक सही थी, क्योंकि हिंदुस्तान जो था वो मुख्तलिफ रियासतों का मजमूआ था और वो रियासतें बज़ात खुद इंडिपेंडेंट रियासतें थी, जिसमें से मैं अगर जिक्र करूँ तो हैदराबाद दक्कन वो एक पूरा मुल्क था, उसकी अपनी करेंसी थी, सब कुछ उसका अपना था. इसी तरह ही कश्मीर था, इसी तरह पाकिस्तान में जो बाद में रियासतें आई वो भावलपुर रियासत थी, कलात रियासत थी और बहुत सी इस तरह की रियासत थी. तो जब ये हिंदुस्तान की तकसीम दरपेश हुई तो उस वक्त अंग्रेज़ जो उस वक्त यहाँ पे वायसराय थे, उनके थ्रू ये तय हुआ कि जो रियासतें पाकिस्तान के साथ जाना चाहें वो पाकिस्तान के साथ चली जाएं और जो रियासतें इंडिया के साथ जाना चाहें वो इंडिया में चली जाएं. यानी हिंदुस्तान दो हिस्सों में तकसीम हो गया, एक का नाम भारत और इंडिया और दूसरे का नाम पाकिस्तान रखा.
तो ये दो रियासतें जो डिस्प्यूटेड हुई बाद में और जिससे ये सारा मसला बढ़ा, वो एक तो हैदराबाद दक्कन थी और दूसरी ये कश्मीर था। हैदराबाद दक्कन में हुक्मरान मुसलमान थे और मेजॉरिटी जो थी उनके रेजिडेंट्स की वो हिंदू थी। तो हिंदू ने ये प्री लेते हुए कि यहाँ पे हिंदू अक्सरियत है, तो निज़ाम की इस ऑफर को कि हम पाकिस्तान के साथ शामिल होना चाहते हैं रिजेक्ट कर दिया और अपनी फौजें वहाँ पे उतार दी और उस रियासत पे कब्जा कर दिया। और दूसरी तरफ कश्मीर में सूरत हाल बिल्कुल अदर वे अराउंड थी कि यहाँ पे राजा हिंदू था और अक्सरियत मुसलमानों की थी, और अक्सरियत नहीं बल्कि बहुत बड़ी अक्सरियत, यानी ऑलमोस्ट 100% लोग जो थे विद वेरी फ्यू हिंदू। अच्छा, इन्होंने राजा से साइन करवा लिए कि भी ये हम हिंदुस्तान के साथ इलहाक करना चाहते हैं, और कतअ नज़र इसके कि पूरी की पूरी आबादी जो थी वो पाकिस्तान के साथ इलहाक करना चाहती थी, और वो पिछले 70-72 साल में ये बात साबित हो चुकी है। अच्छा, अब इस बात को प्ली बनाते हुए उन्होंने वहाँ पे अपनी फौजें उतार दी। अच्छा, और तकसीम की एक बहुत बड़ी धांधली जिसमें बहुत सारे मुसलमानों को नुकसान हुआ वो ये हुई कि अब कश्मीर को रास्ता दे रहा था, रास्ता देने के लिए अमृतसर और ये जलंधर वाला जो एरिया था ये इंडिया को दे दिया गया। हालांकि पहले की जो तकसीम थी उसमें ये बात तय थी कि ये दोनों अजला जो है, जो अमृतसर जो है और ये जलंधर है, ये लोग पाकिस्तान में शामिल होंगे, ये एरिया पाकिस्तान में शामिल हुआ। ऑल ऑफ ए सदन जब कश्मीर उनको दिया गया और कश्मीर उनके नाम बनाया गया और ये रास्ता उनको यहाँ से प्रोवाइड कर दिया गया, तो दुनिया की सबसे बड़ी माइग्रेशन हुई और सबसे ज़्यादा कत्लोगारत हुई। इतनी कत्लोगारत हुई कि उस पर बेशुमार किताबें लिखी जा चुकी हैं और सब लोग जो है वो हम उससे वाकिफ हैं। अब कश्मीर का इशू जो है, अब जब इसको कहा जाता है कि ये पाकिस्तान और हिंदुस्तान का इशू है, इसमें वाकई हमारी पाकिस्तान की बहुत दिलचस्पी है और इस पर हम दो जंगें लड़ चुके हैं और हमारे हज़ारों लोग इसमें शहादत का मरतबा हासिल कर चुके हैं, तो जब ये कहा जाता है कि भी ये पाकिस्तान और हिंदुस्तान, पाकिस्तान और इंडिया का इशू है, तो ये तारीखी तौर पर ये बात इतनी सही नहीं है। तारीखी तौर पर ये मिस्टेक है तकसीम हिंदुस्तान की, ये उन लोगों की मिस्टेक है जिन्होंने इंडिया को डिवाइड किया। तो जब तक ये डिवीजन कंप्लीट नहीं होती उस वक्त तक पाकिस्तान कंप्लीट नहीं होता, उस वक्त तक इंडिया की है जो उसकी बॉर्डर्स कंप्लीट नहीं होते। तो ये उन लोगों की ड्यूटी थी कि वो इस तकसीम को पूरा करते और पाकिस्तान पाकिस्तान के हवाले करते, और जो इलाके इंडिया के थे ये जो रियासतें उनके साथ जाना चाहिए थे वो उनके साथ जाते। उन्होंने इसको एज डिस्प्यूटेड छोड़ दिया और यहाँ से चले गए, और पिछले 73 ईयर्स में जो मुसलमान इसके लिए कुर्बानियाँ दे रहे हैं वो शायद ही किसी और जगह हों, अगर और जगह किसी ने दी है तो शायद हमारे इलम में ना हो, लेकिन इतनी ज़्यादा और ख़ास तौर पर ये एक साल से या पिछले 10 महीने में ये जो लॉकडाउन हुआ है, और अब मैं तो ये नहीं कह सकता हूँ, ना मुझे कुछ कुदरत की तरफ से ऐसी कोई आगाही है कि आया ये इसी का रिजल्ट तो नहीं है कि आज एक मुस्लिम कम्युनिटी को जो है लॉकडाउन किया गया तो उसके रिजल्ट में पूरी दुनिया लॉकडाउन में चली। और अब मैं अपने तौर पर सोचता हूँ कभी कभी कि आया ये हम इस लॉकडाउन से निकलने के लिए क्या ज़रूरी नहीं है कि पहले हम इन अपने भाइयों को इस लॉकडाउन से निकालें, क्योंकि अल्लाह का हुक्म ये है कि अगर किसी जगह पे जुल्म हो रहा हो तो आपका फ़र्ज है कि आप जालिम का हाथ रोकें। अगर आप में ये ताकत नहीं है तो आप कम अज़ कम उनको प्रोपेगंडा के लेवल पे आके, पॉलिटिकल लेवल पे आके उनको उनके साथ मुकाबला कर, और अगर आप कुछ भी नहीं कर सकते तो कम अज़ कम दिल से तो उनको भुला जाने, ये ईमान की 3 बुनियादी बताई हुई है। और हम अब दूसरी पोजीशन में है कि हम उनके खिलाफ बातें कर रहे हैं, होना तो पहली सूरत में चाहिए था कि अब एक हमारी इतनी बड़ी कम्युनिटी है, हमारे जिस्म का जो हिस्सा है जिसको कायदे आज़म ने कहा था कि ये शारक है जिसके बगैर हमें पानी पीने को पानी नहीं मिल सकता, तो हम उसको इग्नोर किए बैठे हैं और हम अपने तौर पर सिर्फ ये इस बात पर सफिशेंट समझते हैं कि हम उनके खिलाफ बातें कर रहे हैं। मैं इसके साथ ही अपनी बात ख़त्म करता हूं और मशल साहब को रिक्वेस्ट करता हूं कि वो तशरीफ लाएं और इस मौजू पे बात। थैंक यू। नाउ आई विल रिक्वेस्ट प्रोफेसर ज़फर टू फॉर्मली इंट्रोड्यूस आवर ऑनरेबल गेस्ट स्पीकर
Mrs. Vishal Yasin Malik, and also share his comments regarding Kashmir's current issues. Over to you, Zafar Saab. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Honorable Vishal Yasin Malik, Chairperson, Peace and Culture Organization. Professor Dr. Muhammad Khalid Parvez Saab, Rector, Hajweri University. Ms. Bahar, dear students, and all university management, assalamu alaikum. आज जो कश्मीर कॉन्फ्रेंस के हवाले से बात कहने से पहले आपने कहा कि मिस मिशाल हुसैन मलिक को इंट्रोड्यूस कराऊं, तो मैं तो ये समझता हूं कि मिस मिशाल हुसैन मलिक को तारफ की कोई जरूरत नहीं है। वो पूरी दुनिया जो है मिशाल हुसैन मलिक को जानती है, उनके काम को जानती है, और इस साल अक़्वामे मुत्तहदा ने उनको वुमेन एक्सीलेंस अवार्ड दिया है, और ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा हुआ है कि 72 साल में किसी पाकिस्तानी खातून को कश्मीर सर्विसेज पे अक़्वामे मुत्तहदा जो है वो अवार्ड दे। तो मैं समझता हूँ कि ये उनको उनकी जो खिदमात हैं कश्मीर के लिए उसको उसको ये क्रेडिट जाता है। और आज का जो दिन है 8 जुलाई, ये कश्मीर के रिगार्डिंग ये मैं कहूँगा कि एक स्याह दिन है। आज के दिन बुरहान मुजफ्फर वानी की शहादत का दिन है। आज का दिन इंतहाई कश्मीरियों के लिए तकलीफ दे है, और ये जितने भी नौजवान स्टूडेंट्स हमें इस वक्त सुन रहे हैं, मैं आप सब लोगों से ये कहना चाहूँगा कि हमारे जब पाकिस्तान बना भी डॉक्टर खालिद परवेज साहब ने इंतहाई ब्रीफली और इंतहाई खूबसूरती के साथ हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव बताया कश्मीर का, तो मैं ये समझता हूँ कि उस तो डॉक्टर खालिद परवेज साहब के तमाम जितना भी उन्होंने एक पिक्चर हमारे सामने रखी, उसमें पूरी दुनिया के लिए एक मैसेज है कि इंडिया की उसमें बदनीयती शामिल थी, इंडिया की उसमें साजिश शामिल थी कश्मीर के हवाले से। तो मैं ये समझता हूँ कि जब पाकिस्तान बना तो उस वक्त भी नौजवान ही थे, उस वक्त भी स्टूडेंट्स ही थे जो के ताकत बने कायद आजम मोहम्मद अली जिनाह की। और एक वक्त था कि जब कायद आजम मोहम्मद अली जिनाह भी थोड़ा मायूस हो गए थे, तो इस्लामिया कॉलेज के स्टूडेंट्स ने उम्मीद की किरण बने कायद आजम मोहम्मद अली जिनाह के लिए। और आज भी मैं ये कहना चाहूंगा कि कश्मीर जब भी आजाद होगा तो उसमें सबसे बड़ी जो फोर्स है वो हमारे नौजवान हैं, वो हमारे स्टूडेंट्स हैं। तो आज का जो सेशन है उसमें आई एम रियली ग्रेटफुल टू मिशाल हुसैन मलिक कि वो पूरे पाकिस्तान में तमाम जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जितनी भी यूथ है, उसको कश्मीर के हवाले से एक्टिवेट कर रही हैं, और ना सिर्फ एक्टिवेट कर रही हैं बल्कि पूरी दुनिया के सामने इस इशू को जो है वो रख रही हैं। तो मैं समझता हूँ कि अभी जो करंटली जो हुआ है उसमें पूरी दुनिया के लिए भी एक मैसेज है कि वो जो करंट सिचुएशन के बाद भी अगर वो तकलीफ को नहीं समझ पा रहे कश्मीर की, कश्मीरी जो बहन भाई हैं जिस जुल्म सितम से वो गुजर रहे हैं 72 साल से, जो वहां पे इस वक्त सूरत हाल है, मुजफ्फर वानी की जो स्पेशली शहादत है, वो शहादत एक नौजवान की शहादत है, वो शहादत हमें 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 इस बात को ये समझना है कि जो है ना उसने सर नहीं झुकाया, उसने जुल्म सितम के खिलाफ अपनी जान की कुर्बानी दे दी, उसने वो शहीद हो गया, और उसने जो है वो हमेशा हमेशा के लिए। और हम मैं और भी ये बात कहना चाहूंगा कि कश्मीरियों के दिल में अल्लाह ताला के बाद सबसे ज्यादा पाकिस्तान के लिए दिल धड़कता है, और ये हमारी जिम्मेदारी है पाकिस्तानी होने के नाते कि हम सफारतकारी के लेवल पर भी, हम नौजवानों में भी, और हर सतह पे कश्मीर के इशू को जो है हम उजागर करें, और हम उसके लिए जो है वो उसका इस कॉज का हिस्सा बने। तो बहुत शुक्रिया मिशाल हुसैन मलिक साहबा, आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट यू के ओवर टू यू, और आप आज के इस जो बुरहान वानी की शहादत का दिन है उसको आप किस तरह से देखते हैं, और पूरी दुनिया जो इस वक्त कश्मीर के हवाले से जो उनका रिस्पॉन्ड उसके हवाले से क्या कहेंगे आप प्लीज। देखिए औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम ग्रेटली ऑनर्ड एंड फील प्रिविलेज टू बी स्पीकिंग टू द ऑगस्ट फैकल्टी ऑफ हजवेरी यूनिवर्सिटी, खासतौर पर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद खालिद परवेज साहब एंड टू प्रोफेसर जफर इकबाल सिंधु साहब एंड सबहत खान साहिबा फॉर ऑर्गेनाइजिंग
this MOOC, you could say a webinar, and it's being shared on Facebook and everywhere it's going live, and the feedback that I'm already seeing of the students, it shows their interest, their enthusiasm, and I greatly respect the views and the passion and the commitment of Professor Dr. Muhammad Sahab and Professor Zafar Iqbal Sindhu Sahab is part of our core team, and we have been going to numerous educational institutes, and I had a memorable trip at Hajveri University, and I still recall the welcome that I received there. It was a roaring welcome by the students, which still leaves a very special space in my heart and my mind, that the children or the youngsters or the students are so committed and so passionate about supporting their Kashmiri brethren, but somehow they really do not know what to do about it, because it is stuck in this region, this issue for the oldest pending in the United Nations, and it's been over 70 years of this conflict. And since today happens to be a very, very historical day, aaj Burhan Wani Shaheed ki chauthi barsi hai, and hum sab bahut sog mein hai, jis tarah Professor Zafar sahab ne bhi kaha ki ye ek black day hai Kashmiriyon ke liye. Ek 70 saal se aap dekh lein kitne din aaye hain, ek saal ke andar kitni martyrdom anniversaries hoti hain, kitni massacres ke days hote hain. Abhi 13 July ko Kashmir Martyrdom Day hai. तो ये जो तारीख कश्मीरियों ने लिखी है, दिस इज रिटन विद द इंक इज द ब्लड, एंड द यूथ हैव प्लेड अ वेरी वेरी पावरफुल रोल इन दिस रेवोल्यूशन ऑफ फ्रीडम, एंड इवन इफ यू रिकॉल इन द लेट 80s द वे इट वाज एट फुल पीक द मूवमेंट एट दैट टाइम आल्सो इट वाज द यंगस्टर्स हु केम फॉरवर्ड, एंड इफ यू लुक एट द यूथ एंड देयर रोल इन ब्रिंगिंग एनी सॉर्ट ऑफ चेंज इन द वर्ल्ड, I think it's so, so important to mobilize the youth, to unify them, to bring them together, to give them that guideline of how to go forward, and then leave it to them, because they are so, so intelligent, and at this age, they're booming with new ideas, and they want to do something, and if they are given the right guidance from their faculty, from their teachers, that, you know, these are the causes where you should also contribute, or you should also have a role in it. But since nobody can really go to Indian occupied Jammu and Kashmir, but the advantage is that when you are here sitting in Pakistan, you have the internet, you are a free person, you can travel the world, you can at least spread the message of the atrocities that are going on since decades over there, and especially the youth, which is being crushed, being eliminated, and they are the biggest target of the Indian bullet. And though majority of them, 99.9% youth over there is unarmed, and the movement is unarmed, and it is a purely an unarmed, a defenseless movement against combating against the highest occupation. And recent incidents, if you recall that 3-year-old boy who saw his grandfather being killed brutally by the Indian forces a few days back, when his photographs went viral of that little young child, I mean, that is shows the dead conscience of the world, I would say, is lying on the dead body of his late grandfather, trying to wake him up, and surrounded by bullets in broad daylight, and absolutely no sense of security or sense of being giving the right to exist. So these are things which we really need to look at seriously, the gravity of the situation. There are many dynamics to this conflict. And especially when it comes to today, as I told you, the historical perspective, Burhan Wani was a young, iconic, young, very handsome, very brave, dynamic, committed boy. And he used to viral videos on social media against Indian atrocities. And he would challenge the Indian state on their policies of changing the demography, because at that time there was work being done underground on abrogation of Article 370 and 35A, but nothing was, but it was not implemented, that law. But then when it happened last year, 5th of August, this is the continuation of that same struggle that the youth also played a very active role. And coming to the students, like you people, Kashmiri students,
they love getting going to school and going to universities and colleges. But sadly, the gaps that come in for them is like months and months of curfews. They can't travel. The colleges, schools, universities are locked up. There are various issues that they have to face on a daily basis as part of this revolution. And young students coming out in uniforms, little girls, and leading the protests of Azadi. It's not a storybook. It's not a film going on. This is just happening very close to you, in your neighborhood. What's happening with these people? That's how they live, and with countless other tragedies happening in their life. And every second Kashmiri, or almost every Kashmiri, is facing trauma and post-traumatic stress disorder. And they're under a lot of physical torture. Their rights are not being given to them. So we decided a few years back, me and my team, especially my mother motivated me in this, that when you are in Pakistan, at least you should try to motivate the youth over here, try to garner grassroots support. And I'm very thankful to the vice chancellors, to the principals, to the directors of various educational institutes for providing me an open opportunity to talk quite frankly with the students, to have interactive face-to-face sessions with them, and to tell them what the reality is, what the on-ground situation is, what the Kashmiris go through. It's not just written on a paper. It's something which is living, which is existing. And this issue can be solved if we focus on keeping it alive as a political issue. So there, I think focus, and Professor Zafar has been very committed with us in this, and we have organized various talks in the top educational institutes of Pakistan. And we were very lucky to have established for the first time in Government College University, a Kashmir society, which was indeed a historical step, along with Professor Zafar and the Dean of the university. I'm really grateful to Mr. Askar and his entire faculty, just because I myself am a daughter of a professor, and we have grown up in an environment of books and intellectualism and ideas, and about having some goals in life which are larger than our own self-interest, and to look after humanity. So I think it's very, very important that the professors, the beacon of light in Pakistan, take the responsibility of reforming the youth and guiding them towards larger goals, towards not just the local issues that go on, or the personal issues of getting good jobs, getting good education. That is very vital for existence. But at the same time, the identity, what you are doing for your soil, what contributions the youth can give, what productive ways. I will come to that later on, what suggestions I have, but this is my humble appeal. And I know for sure that the academics, the professors, the intelligentsia, everyone over here that is listening to us also, they feel that it's high time that the educated class, people who have done research, who have studied the history of Kashmir, who are following the updates of this whole freedom struggle, if they play a very strong intellectual role in stimulating the youth of Pakistan, I think that is the biggest service ever, because this is the biggest national issue also of Pakistan, of Pakistan's sovereignty, of Pakistan's existence. It's Pakistan's agricultural backbone. It's a lifeline. It's brotherhood. It's same relatives living here and there, divided families. It's tragedy. It's a crime against humanity. It's a genocide. It's everything. And the love that the Kashmiri people have with the people of Pakistan, regardless of what regime comes here. So I think we now need to show from us, from the Pakistani side, we through a proper strategy, a systematic strategy of how can we empower the youth, how can we emancipate them, how can we show them that torch, become that torch bearer. If you people are with us, you have thousands of students, and when they get educated from Hajweri University and other universities,
if they take with them the torch of nationalism or of human rights or of humanity or of being Kashmir ambassadors. I think that is the biggest, one of the biggest services we can give to mankind. Thank you. जी मशाल साहबा हजवेरी यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट्स हैं दे आर वेरी शाइनिंग इन ऑल द डिसिप्लिन्स चाहे वो मीडिया स्टडीज हो चाहे वो मतलब आर्ट एंड परफॉर्मेंस हो और आप क्या सजेस्ट करेंगी कि जो है ना कि हाउ दे कैन वर्क और दे कैन बिकम अ फोर्स रिगार्डिंग यूएन मैकेनिज्म कि वो एक पीसफुल प्रोसेस के लिए ताकि जो है वो कश्मीर फ्रीडम का जो एक सफर है उस पर गामजन हो बिल्कुल ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है और इसके अंदर आई बिलीव के एक तो इसकी एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है बहुत ही वाइटल है कश्मीर का हिस्ट्री को जानना कश्मीर की जो यूएन रेजोल्यूशंस हैं 25 रेजोल्यूशंस हैं इसकी उनको स्टडी करवाना इसके ऊपर ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशंस करवाना कि व्हाट एग्जैक्टली इज द कश्मीर इशू हाउ स्ट्रॉन्ग इट इज लीगली और उसके साथ साथ हिस्टोरिकल लीगल एस्पेक्ट ह्यूमैनिटी ह्यूमन राइट्स का एस्पेक्ट फिर उसके बाद वुमेन चिल्ड्रन यूथ के इशूज जो है डिफरेंट वेज में हम लोग ये करवा सकते हैं बल्कि अगर आप और भी ज़्यादा क्योंकि पार्टिसिपेशन हो रही है ऑनलाइन इस वक्त थ्रू दिस लाइव सेशन आई थिंक आई वुड रिक्वेस्ट द स्टूडेंट्स हु आर लिसनिंग टू मी एंड टू ऑल ऑफ अस दैट यू नो इट इज़ माई सजेशन दैट यू स्टूडेंट्स शुड form some kind of Kashmir society over here and all those students that are motivated or if they are if they come from a Kashmiri background that's really good but even if they don't they care for the Kashmiris they want peace in the region they want to be responsible global citizens they want to work for long lasting stability in the region progress for Pakistan peace and humanity for the Kashmiris to save their lives then please make some kind of caucus make some kind of committee under the leadership of your professors and brainstorming sessions we should have and because if involvement of youth is not just about me dictating that okay do this and do that I can suggest all of you but I'm sure all of you are very very sharp you're creative in your ideas you're immensely talented also there are various forms of contribution if you're good at writing then articles then blogs then viraling social media posts to expose what India is doing in Kashmir with the Kashmiris and also to tag the UN world bodies the human rights commission there's a whole science of studying the UN mechanism also we can have some workshops on that as well with along with Professor Zafar and bring in some experts on that as well and we could have that sometime after this post corona thing happens but before that some of the things I would say is that you should sit you should retrospect you should do a lot of reading international relations and what's happening in the region what's happening with the Kashmiris share their posts share the visuals that come from there there are a lot of images of showing the brutality of India it's my suggestion that you can transform them into some kind of infographics and with the photograph some kind of message of a responsible message of non-violence of a peaceful solution of supporting the Kashmir cause of advocating the rights of the Kashmiri people and what they actually want to save them. So there are various ways of getting creative. I went to NC along with Professor Zafar some time back before this corona started. And I was amazed to see that I inaugurated a calendar exhibition over there along with photographs of thematic work done by NCA artists in Lahore and I was spellbounded. I was literally awestruck at their creativity, at their powerful messages through very small dotted points. I mean, they really encapsulated through their one image. Everyone was doing different, some graphic designing, some different forms. And it was so, so strong that in front of every image, I had to literally stand there with my eyes wide open and explore. And such contributions were also very, very powerful.
And I told them that we will work with the UN, we will request them or international embassies to publish this in the form of a calendar, a contribution done by the art students of Pakistan from NCA. Same goes for a government college university, Hajweri University. If you are talented in writing, please write. If you are a poet, if you do even some light poetry in Urdu or English, do poetry on Kashmir. Expose and express the sentiments of the Kashmiris, expose what's happening with them. Because I also do some bit of poetry sometimes and writings. So I think it's very important to have that intellectual base as well. Research work on Kashmir needs to be done. We need to collect a lot of stories, which are reality, obviously, of the human rights violation. We need a record of that. We need to collect data. The moment we collect more and more data and statistics and stories of the atrocities, which are openly, a lot of them are openly available in newspaper publications, on YouTube, on Facebook, other places. And I can also share some of the authors' names of some of the good Kashmiri writers then if you're talented in painting, do that. If there's theater, if you're good in organizing or writing scripts for plays, for doing some kind of tableau on Kashmir, some kind of song on Kashmir. I remember I went to University of Central Punjab also, and I recall how the youngsters over there from the media sciences department, how they made such powerful songs with such moving poetry and music and sound, and that and tribute given to the martyrs of Kashmir. I think it's really, you know, it's all about ideas in today's world. So the typical stereotype ways of just having conferences on it or protests, that is good, that is very powerful, very important. But we need to go one step further. We need to start some form of online petitions also. And I see the strength of your Facebook page is quite a lot. It's a very high number of likes on it. So I think all those who are listening to me right now, I would request them that, you know, start online petitions as well to release all the political prisoners of Kashmir, to raise a voice for the youth of Kashmir, their issues, their problems, their dreams. Become their spokesperson, become their ambassadors, become their beacon of hope. Be that torch for other youths of the world, especially of Kashmir, which is directly linked to the unfinished agenda of partition. And Pakistan is not just, it's not just a moral duty of Pakistanis, it's also a legal duty, because it's not just the government or the state which is a signatory to the UN resolutions, it is also the public that is a signatory to it. So you have to keep this issue alive. And with all honesty, I would say that my biggest hope within Pakistan right now bring a revolution, a voice for Kashmiris, is the youth. Because I have, I'm really with a heavy heart, I would say that only those issues stay alive in Pakistan that stay on the trends on Twitter, that are there, that have movements going on, that have a lot of people coming out, that is alive on the media. These are issues, even if they're local issues of corruption or which of poverty, which are very crucial, very important, of load sharing, other issues. But this is a very high issue. This is a macro issue of the region's stability and peace and of Pakistan's survival. Imagine yourself without having water for a day, how difficult it is. Imagine yourself not to have any trees in Pakistan. Where would all the oxygen go? It won't come here. You won't be able to breathe. It all comes from the blood of the Kashmiris. All the water that comes naturally over here, it comes because of this struggle that is going on by an unarmed and defenseless public. Majority of them are youth. And they also have dreams. As long as the resistance continues, you would keep getting some water over here. But if it goes, then what? That is one of the, I mean, the most important thing, more than even governments, regimes, what political party, what religion, what school of thought you belong to. But this is complete existence, basic bare necessity, even more than food is water. So I think
This is the time for all of us to realize and think the level of contributions and sacrifices the Kashmiri unarmed nation is going for their right to self-determination and for the existence of Pakistan, which we seem to forget. We think that we are helping them because hai wo bichare hai, hai wo mazloom hai. Wo bichare nahi hai. Bichare aap log hai, jo ke realize nahi karte ki wo kitne nadar hai, how brave they are, how strong they are, how committed they are, and how much they love their soil. I'm not doubting any of you, but I'm saying ki yahan pe ek itna andhera hai, लोगों के आगे उनका जो एक विजन है उनके अंदर इतनी मायूसी फैला दी गई है अवाम के अंदर, यूथ के अंदर, कि बस अपना अपना करे हर कोई. और जब कोई जनरली कोई वेव आ रही हो ज्यादा ब्लड बात की कश्मीर में, ओनली देन स्टार्ट मेकिंग इट अ ट्रेंड ऑन ट्विटर और फेसबुक एंड स्टार्ट कंडेमिंग इट. इज दैट इनफ? अगर यही होता तो फिर कोई सियासी पार्टी की कोई कैंपेन ही ना चलती पाकिस्तान में. अगर एक दिन चलनी होती है, अगर पीटीआई की या पीएमएलएन की या पीपल्स पार्टी की, अगर उनका कोई बड़ा गोल है या कोई कैंपेन, तो वो तो फेड अवे हो जाती. तो ये तो सबसे बड़ा, पूरे साउथ एशिया का सबसे पुराना और सबसे बड़ा पॉलिटिकल मसला है. इट इज अ पीपल्स रेवोल्यूशन. और आपका क्या रोल है उसके अंदर? कीप इट अलाइव. 5 February पे ही निकलना या बुरहान के दिन पे करना, हमें पॉलिसीज चाहिए. और पॉलिसीज आप लोगों के थ्रू ही बनेगी. जो मैं आप लोग, मैं हंड्रेड ऑफ एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में ऐसे ही नहीं गई हूँ, मैं आपसे मदद मांगने गई. I have gone there to tell you what's happening on ground and also to seek help from you. You are the people who create new parties or who elect people. You are the future and also the present. It is the Kashmiri youth which has taken charge of the entire movement. Puri duniya mein badi badi jo revolutions aayi hain aur jinko jinhone succeed kiya hai, jinhone wo impact choda hai, that has been the youth. बहुत पावरफुल मूवमेंट्स आई हैं. आप सिविल राइट्स मूवमेंट्स देख लें अमेरिका के अंदर, जो उसके अंदर मेजॉरिटी, जिसके अंदर स्टूडेंट नॉन वायलेंट कोऑर्डिनेटिंग कमेटी थी, बड़ी बड़ी आप लोग वियतनाम के वॉर के प्रोटेस्ट से, फिर उसके बाद कश्मीर की आप ले लें, पाकिस्तान मूवमेंट को आप देख लें, पैलेस्टाइन के अंदर देख लें, टीनेजर्स आर लीडिंग द मूवमेंट लाइक आहद तमीमी और इंशा मलिक, बुरहान वानी, यू नेम इट. How strong people are even in their impressionable age of taking charge of their nation. So we all need to stand up. We should not think that it will take another 10-15 years to settle down and then only we will have some position that we can make an impact. Not at all. You are the one, your activism, your socio-political, socio-economic for Kashmir, for goals which are for your survival, not to divide you. डिविजन वाली पॉलिटिक्स नहीं है कश्मीर. कश्मीर में वो ब्यूटी है जो कि पूरे मुल्क को, ये वाहिद वो एक मसला है जिसमें आप किसी भी कास्ट, कलर, क्रीड के हो, किसी भी प्रोविंस के हो, आप यूनिफाइड हो सकते हैं. आप न्यूक्लियर कश्मीर की वजह से. सो दिस इज समथिंग विच इज सो सो वाइटल फॉर योर एग्जिस्टेंस, फॉर योर लाइवलीहुड, फॉर योर कॉन्शियंस, फॉर योर हेयर आफ्टर, फॉर योर कॉन्ट्रीब्यूशंस. कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने जो कुर्बानियां आपको दी थी, आप जो कश्मीरी दे रहे हैं, अब रोल आपका है कि आप उनकी आवाज कैसे बनेंगे. आपके पास कोई मजबूरी का कोई बहाना नहीं है. मेरी यही आपसे मदद मांगने की अपील है. मैं जूम लेक्चर्स जो मैंने स्टार्ट कर लिए कोरोना के अंदर भी इन एजुकेशनल इंस्टीट्यूट अलॉन्ग विद प्रोफेसर जफर, हमारा यही गोल है, कोरोना हो या ना हो. सबसे बड़ा कोरोना तो इंडियन बुलेट है जो रोज शहीद कर रही है 70 सालों से. और वहां तो हर वक्त एक, आपने तो एक झलक देखी है लॉकडाउन. You have just seen just a jhalak of a lockdown. Reality of the lockdown is going on in Kashmir for 70 years. It's a lockdown, it's a siege, it's a curfew. They have no rights. There's a double iron curtain. Everything can be done with them and nobody was held accountable. The Indian forces have immunity to it. And all the Kashmiri people is asking for is a peaceful solution. They're asking for right to self-determination, which is enshrined in international law at the highest level. And the highest crime that the Indians are committing is genocide. So please, we need to work together. I have more ideas also that I would like to share with all of you. I think I would give the space to Professor Dr. Muhammad Khalid Sahab and Ms. Sabahat and Professor Zafar to carry on. And any other questions you have, I would love to answer for the students. जी मशाल साहब, मैं सिर्फ ये पूछना चाहूँगा आपसे. वो कहते हैं ना कि शिद्दत-ए-इश्क के बावजूद
ताल्लुक अब सिर्फ चुप का है, तो हमारी जो सफारतकारी है उसको आप किस तरह से देखती हैं कि इस वक्त जो है वो इंडिया ने जो है वो 182 वोट्स के साथ यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का वो मेंबर बने हैं, तो हम लोग लॉबिंग और किस मतलब क्यों नहीं कर पाए, और आइंदा आने वाले वक्त में व्हाट यू सजेस्ट टू आवर फॉरेन ऑफिस? देखिए इस वक्त बहुत क्रूशल हालात हैं हम लोगों के लिए, एक वॉर फुटिंग की डिप्लोमेसी की सख्त अशद ज़रूरत है, और स्पेशली जब से 5 अगस्त को आर्टिकल 370 और 35A को एब्रोगेट किया गया है, उसके बाद से लेकर आप देख सकते हैं कि प्रैक्टिकली उन्होंने सारे जो राइट्स ने कश्मीरियों के ले लिए हैं। आई गिव यू अ स्मॉल एग्जांपल, अगर किसी को अगर समझ ना हो रहा व्हाट इज आर्टिकल 370 35A, मतलब कि आप पाकिस्तान में बैठे हैं, आप यहाँ के ओनर्स हैं अपनी ज़मीन के हैं, आपके पास कोई डिफेंस सिस्टम नहीं है अपना, ऊपर से दुश्मन की आर्मी आ जाती है आपके ऊपर, कब्जा कर लेती है, फिर उसके बाद वो दुश्मन की आर्मी का पूरा मुल्क आके आपके ऊपर मुसल्लत कर दिया जाता है और आपके ओनरशिप के राइट्स सारे छीन लिए जाते हैं, आपके एम्पावरमेंट के राइट्स, आपके मलकियत के राइट्स, एयरशिप के राइट्स सारे स्नैच कर दिए जाते हैं। देन वेयर डू यू गो, व्हाट डू यू डू, एंड यू हैव नोबडी टू नो अथॉरिटी एज सच, नो पावर, नो फोर्स टू स्टॉप इंडिया, देन वेयर डज इट गो? सो दैट इज एग्जैक्टली व्हाट्स हैपनिंग विद कश्मीरी, एंड for 70 years their army has been there, and 1947 RSS usne waqt bhi unhone 5 lakh musalmanon ko slaughter kiya tha jammu ke andar, aur unki bahut si families is waqt aapke punjab mein narowal chakkargarh different areas mein pakistan mein wo settled hai, aur unke jo elders hain abhi bhi agar koi jo live hain wo batate hain, jo kahaniyan batate hain, jo unki families ko literally ziba kiya gaya, वही आरएसएस इस वक्त पावर में है। पिछला भी टेन्योर उन्होंने मोदी ने किया है और अब अगले 5 साल भी वो कर रहे हैं। इसमें भी आप देख लें कि उनका यही पॉलिसी है जो उन्होंने जम्मू में की थी। मैस मैसेकर हो रहा है यहाँ पे एक हॉलोकास्ट चल रहा है, एक जेनोसाइड चल रहा है, और हम लोग अगर इंटरनेशनल लॉ के जिमरे में इसको देखें या इसको हम लोग देखें यूएन के मुताबिक, तो इसके ऊपर तो फौरन ही जो चैप्टर 6 और चैप्टर 7 है यूएन की चार्टर का, उसके अकॉर्डिंगली ये मामला जो है एक्सरसाइज किया जा सकता है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की ज्यूरिसडिक्शन में, दैट इंडेंजर इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी। फिर उसके बाद इसके ऊपर बहुत ज़रूरत है कि हम इस इशू को इंटरनेशनलाइज करने के लिए यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के अलावा आईसीजे और इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के अंदर, जो इंडियन आर्मी वहाँ पर लोगों को कत्लेआम कर रही है, बुचरिंग कर रही है, रेप एज अ वेपन ऑफ वॉर यूज कर रही है, स्कूल्स कॉलेजेस को बंद किया हुआ है, इकोनॉमिक ब्लॉकेट्स लगाए होते हैं लोगों के ऊपर, पैलेट्स यूज किए जाते हैं, बैंड वेपन्स लाइक फॉस्फरस शेल्स एंड पैलेट्स को खुलेआम यूज किया जाता है, कोई मेडिकल हेल्प नहीं है लोगों के लिए, तो इन मैटर्स को इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में लेके जाना चाहिए, वहां पे इनको प्रोसिक्यूट करने के लिए, कार्रवाई शुरू करने के लिए चीफ प्रोसिक्यूटर जो है उनको पर्सुएट करना चाहिए कि फॉर्मल इन्वेस्टिगेशन पे शुरू करें, और उसमें यूएन सिक्योरिटी काउंसिल को भी इंगेज करना। मगर जिस तरह प्रोफेसर जफर साहब ने बात की है, जिस तरह इंडिया कातिल है, रेपिस्ट है, उसकी आर्मी हर लिहाज से वो लोगों के साथ जुल्म कर रहे हैं एक निहत्थी कौम के ऊपर, बट दे आर नॉट गिविंग अप ऑन देयर प्रोपेगेंडा अगेंस्ट कश्मीरीज इंटरनेशनली, एंड दे कीप प्रोजेक्टिंग देमसेल्व्स एज अ बिग इकॉनमी, एज अ बिग मार्केट, as one of the oldest democracy in the world, so we need to work so hard to counter this narrative. Iske andar kuch meri suggestions bhi hain. Humne ek sabse pehle jo UN ka mechanism hai, aur main very grateful hu ki UN ne mujhe jo award diya tha women excellence ka Canada ke andar, jo unhone event karaya tha 8 march ko, usse pehle bhi meri UN secretary general se I had a meeting with him in Islamabad, and it was and I conveyed to him the sentiments of our Kashmiri people, and I told him that you know the missing chair is of the Kashmiris. India and Pakistan, you keep saying that we will facilitate talks between them, but it will be impossible to facilitate talks if Kashmiris are not on board, and the Kashmiri representatives who call the shots, who are the face of the movement, if they are killed by the Indian bullet, if they are being tortured, especially my husband who is in a death cell right now, imagine a death cell since over a year right now, being tortured, his only crime is that he wants a peaceful solution and freedom for his people. And I told the UN Secretary General, Mr. Guterres, that if the leadership is
killed is killed by the Indians within the jails, then you should forget about any peaceful solution, because the public already has no trust factor. They have a huge trust deficit in India and in the international world, because they think the international world has just been doing lip service. So if you want to settle this issue, because this is the only issue that is responsible for economic and instability, and also making this entire region a nuclear flashpoint. So you must play your role in safeguarding the lives of the Kashmiris and their representatives. And second thing that I recommended him, where we all need to work together in this, you can also help me. Let's start some online petition with the UN demanding for a Kashmir envoy from the United Nations. And then there are various other options that I can discuss further, but let's continue with the other speakers as well. जी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद खालिद परवेज साहब आपसे कुछ पूछना चाह रहे हैं जी, प्लीज डॉक्टर साहब। अच्छा हाँ, मैं वही आपसे जानना चाह रहा था मोहतरमा। मैं मेरे जहन में दो बातें आ रही हैं, तो मैं चाहूँगा कि इन दोनों पे ही आप बारी बारी कमेंट कर दें। एक ये जो करंट अफेयर्स में लद्दाख में हुआ है, और चाइना ने ये जो 370 वाला इशू है उस पर एक अपना स्टैंड ले लिया है, और दूसरा ये है कि हमारी मिडल ईस्ट स्टेट्स जो हैं वो किस रास्ते पे जा रही हैं, उनको आप कुछ पॉइंट्स दें, हिंट्स दें कि वो कुछ करें, और ताकि इंडिया पे प्रेशर आए, इंटरनेशनल प्रेशर आए, और वो इस रास्ते से हटे और कश्मीरियों की भलाई के लिए कुछ बेहतर काम हो सके। बिल्कुल, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है। और अगर आप इस वक्त की सिचुएशन भी कंपेयर कर लें, और वैसे भी शिमला को आप देख लें, उसको भी 50 साल से ऊपर हो गए हैं जो 1972 की एग्रीमेंट थी, मगर बायलैटरलिज्म से कुछ भी नहीं मिला था। तो मैं यही बताना चाहती हूँ जितने भी लिसनर्स हैं इस वक्त जो वॉच भी कर रहे हैं, कि एक तो सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि चाइना भी अब इसके, वैसे तो इसके चार फरीक हैं इस मसले के। एक तो कश्मीरीज हैं, एक पाकिस्तान है, एक इंडिया है, और एक यूनाइटेड नेशंस है। मगर अब चाइना भी है। लद्दाख का मसला आप देख लें, वो जो वहाँ पे इस वक्त जो कुछ अनरेस्ट चल रहा है कश्मीरियों पर, सॉरी लद्दाख के अंदर, और जो पॉलिसीज रही हैं इंडिया की ऑफ एंटी सीपैक और डीस्टेबलाइजिंग द रीजन, और फिर उसके बाद अखंड भारत का जो नैरेटिव है, जो कि वो बहुत स्ट्रांगली उसको प्रोपेगेट कर रहे हैं और उस पर काम कर रहे हैं, और नेबरिंग कंट्रीज भी बहुत इससे इरिटेटेड हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज चाइना इज ऑल्सो वीटो पावर एंड इट्स वन ऑफ द परमानेंट फाइव मेंबर्स इन द यूनाइटेड नेशंस। सो वी नीड टू इंगेज देम एज वेल, वी नीड टू इंगेज द नेबरिंग कंट्रीज इन मोबिलाइजिंग एन ओपिनियन दैट इंडिया इज डीस्टेबलाइजिंग द रीजन, इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर अ लॉट ऑफ टेरर दैट्स हैपनिंग विद द कश्मीरीज विद इन पाकिस्तान, एंड वी नीड टू वंस एंड फॉर ऑल सेटल द कोर इशू। Because even if they're doing it for their CPEC or they're doing it for their old claims, China for Ladakh and whatever they're doing, but it's a legal obligation for all the neighboring countries to take a stand for the oldest pending conflict in the United Nations. Or especially Muslim Ummah ke andar bhi jo OIC hai, wo bhi ek ceremonially hai us lihaz se, magar main samajhti hu ki jis tarah halaat badalte ja rahe hain, aap Turkey ne, Malaysia ne bahut saath diya hai iske andar कश्मीरियों का, और यूनाइटेड नेशंस की भी दो रिपोर्ट्स आई हैं कश्मीर के ऊपर पिछले साल 2018 और 19 के अंदर। ह्यूमन राइट्स काउंसिल ने, नॉर्वे ने भी बहुत सपोर्ट किया है कश्मीरियों को, और भी बहुत से ममालिक कर रहे हैं। और स्लोली एंड स्टेडली जो एक इमेज था इंडिया का ऑफ बीइंग सेक्युलर, वो टार्निश हो गया इमेज ऑफ अ सेक्युलर डेमोक्रेसी, और अब ज़्यादा से ज़्यादा दुनिया भर में एक फैशिस्ट के तौर पे मोदी को इंट्रोड्यूस किया, उसकी आरएसएस शिवसेना की, और अखंड भारत का जो बातें हैं जो दुनिया देख रही है, और एंटी माइनॉरिटी। तो दीज आर थिंग्स जो कि हमें अपने नेबरहुड में भी बतानी है, हमने यूनाइटेड नेशंस में, वी हैव टू कीप ऑन रेटरेटिंग देम, एंड वी नीड टू हैव अ पॉलिसी द पाकिस्तानी गवर्नमेंट ऑन दिस दैट हाउ कैन वी इंगेज द ग्लोबल पावर्स ऑन कश्मीर टू फाइंड once and for all settlement of this issue in a peaceful manner, because if it's not a peaceful settlement, then it's a war, and if it's a war, it's definitely nuclear. So what is the way forward? The only way forward is that we wasted I think 50 years in bilateralism. Now let's focus the next 50, next 10, next 15 years on internationalizing this issue into the global arena. We need to focus on the permanent five countries,
we need to send high power delegations that are fully equipped, well learned, and are also have stakes in Indian occupied Jammu and Kashmir also. We need people who have that strong commitment, not just parliamentarians or people from the government party, to be sent as delegates abroad, but we need the really committed ones and that have the true connection with the Kashmiri struggle and that can eloquently in a very legal and in a very confident manner advocate the issue of the Kashmiris to the international world. So our delegation, the selection of delegations must be on merit, and it should include majority of Kashmiris in it. And then secondly, the Pakistani government should decide that how many delegations can it send, will it be sending in a year to various countries. These days we have Corona, so the flights are not going on. But inshallah, I hope so that it will resume. So these are things which should be decided, facts and figures. Emotions are there in the government, emotions are there in the public. But even to ek ghar ko chalane ke liye ek plan hota hai, ek pure mahine ka jo budget hota hai, aapne kaha kya lagana hai, kya karna hai, bachon ka kya khayal rakhna hai. So ye to sabse bada is pure khitte ka masla hai. तो अगर आप 50 साल देख चुके हैं डायलॉग को हिंदुस्तान के साथ, हर दफा डायलॉग के अंदर कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स भी होते हैं, कभी लाहौर समिट, कभी आगरा समिट, कभी कभी वाजपेयी यहाँ आते हैं, कभी ताशकंद, डिफरेंट शिमला, बहुत कुछ हुआ है, फोर पॉइंट्स ऑफ जनरल मुशर्रफ, मगर इन द एंड नो सब्सटैंशियल और कंड्यूसिव सोल्यूशन या कोई कंड्यूसिव एनवायरमेंट नहीं बनी कि एक सब्सटैंशियल किस्म की सोल्यूशन आ सके, एक परमानेंट सोल्यूशन. तो आई थिंक जहाँ पे जिस अदालत में असल मसला है वो तो यूनाइटेड नेशंस है. तो जब से आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया है, 35A को हटाया है, तो उसका मतलब यही है कि हिंदुस्तान ने सारी जो बायलैटरल ट्रीटीज थी, सारी जो यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल की जो रेजोल्यूशंस थी, उनको सरपास किया, इंटरनेशनल लॉ को सरपास करके एक डिस्प्यूटेड एरिया के अंदर उन्होंने पहले तो अपनी आर्मी घुसाई और अब पूरी अपनी आवाम को वहाँ पे घुसा रहे हैं और कश्मीरियों को मुकम्मल तौर पे वाइप आउट किया जा रहा है वहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर स्टेट के अंदर. तो इसलिए डेमोग्राफी के जो जो चेंजेस हो रहे हैं, ये सारे वो फैक्टर्स हैं जो जिसके ऊपर हमें स्ट्रॉन्गेस्ट प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करानी है इंटरनेशनल फोरम्स के ऊपर. और ये एक लीगल इशू किया है हिंदुस्तान ने, एक लॉ फेयर किया है आफ्टर दिस 370 एंड 35A को हटाना थ्रू अ प्रेसिडेंशियल ऑर्डर, विच इज द लेटेस्ट फॉर्म ऑफ वॉर टेक्निक, विदाउट ब्लास्टिंग, विदाउट यूजिंग वेपन्स, यू स्नैच अवे ऑल द राइट्स ऑफ द पीपल थ्रू एन इलेजिटिमेट प्रेसिडेंशियल ऑर्डर. So how do we respond to this legal order? We need to start advocating the Kashmir issue. We need to start researching. We need to get out of emotionalism and start practically doing something for the Kashmiris and for Pakistan. If you will raise a voice for Kashmiris, in other words, you are saving the future generations of Pakistan as well, and also yourself. So it's for the stability, for the peace of the Kashmiris, for helping them and also helping yourself. बिकॉज जितनी पट्टियाँ हमारी आंखों पर डाल दी हैं डिफरेंट पोलिटिकल पार्टीज ने पाकिस्तान के अंदर, आपस में ही लड़ते रहते हैं, जो पाकिस्तान के नेशनल इशूज हैं जिसपे फाउंडेशन है पाकिस्तान की, मुझे समझ नहीं आती है कि इसके ऊपर अभी तक कोई ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस तक नहीं हुई है जिसके अंदर बाकायदा इस पर डिसाइड किया जाए. एक दूसरे की लेग पुलिंग ही होती रहती है. मैं आई थिंक जिस मोड़ पर पाकिस्तान इस वक्त है वो इतना क्रूशल है, इतना खतरनाक है कि इसके ऊपर इतनी सख्त अशद जरूरत है ब्रेनस्टॉर्मिंग की और इसके ऊपर एक प्रॉपर कोई 5 ईयर या 10 ईयर प्लान अनाउंस किया जाए हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से. और जो कश्मीर कमेटी है दैट शुड बी हेडेड बाय कश्मीरीज एंड मोर एंड मोर एक्सपर्ट्स ऑन कश्मीर. उसमें प्रोफेसर हों, उसमें इंटेलेक्चुअल्स हों जिनको पढ़ाई लिखाई का शौक हो, जिनको किताबों में पढ़ने का शौक हो, जो कि दुनिया के बदलते हालात को देखें, ये ना हो कि स्पीच किसी और से लिखवा रहे हो, मतलब इस तरह के जो कमिटेड लोग हैं जिनकी. और मैं ये भी मैंने बहुत दफा ये भी रेकमेंड किया है गवर्नमेंट को कि आप डिफरेंट यूनिवर्सिटीज के अंदर ये टास्क दी जाए अपने डीन्स को पाकिस्तान के अंदर कि आप अपने जो यंग स्टूडेंट्स हैं उनको रिफॉर्म करें, आप उनको अपने उनको एज एम्बेसडर्स ट्रेन किया जाए कश्मीर के हवाले से. कुछ चंद जो स्टूडेंट्स जो डिफरेंट कश्मीर सोसाइटीज, जिस तरह अब हम लोगों ने ये पूरे पाकिस्तान में
इस टॉर्च को लेके जाना है आपकी मदद के साथ स्टूडेंट्स की और स्पेशली जो फैकल्टी है, और हमने फॉर्म करनी है कश्मीर कमेटीज, कश्मीर सोसाइटीज इन वेरियस यूनिवर्सिटीज, और इनमें से जो आउटस्टैंडिंग स्टूडेंट्स होंगे उनकी सिलेक्शन की जाए और उनको बाहर के मुल्कों में भी भेजा जाए कि वो कश्मीरी स्टूडेंट्स और कश्मीरी यूथ और कश्मीर के मसले पे वो भी अपना व्यू दें और बताएं कि इसका इम्पोर्टेंस कितना है मसले को हल करने के लिए। सो इसके लिए बहुत सी वर्कशॉप्स करनी पड़ेंगी। ये मसला कोई एक दिन का मसला नहीं है, इट्स वेरी कॉम्प्लिकेटेड और इसके अंदर बहुत पढ़ाई लिखाई भी, इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। मैं भी हर वक्त पढ़ाई कर रही होती हूँ, बेशक हम विक्टिम हैं या हम इस स्ट्रगल को लीड कर रहे हैं या हम इसको ऑन ग्राउंड इसको अपने फील कर रहे हैं, इसका डे टू डे सफरिंग्स है, बट उसके साथ साथ इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि दुनिया भर में डिफरेंट जो कॉन्फ्लिक्ट्स हुए हैं दुनिया के अंदर, डिफरेंट जो अनरिजॉल्व्ड कॉन्फ्लिक्ट्स या रिजॉल्व जो हुए कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के जो मसले हैं, जिसमें आई थिंक आप लोगों को इंटरेस्ट लेना चाहिए, जहाँ जहाँ वो मसले जिस तरह जो कि हल हुए हैं यूनाइटेड नेशंस के थ्रू, चाहे वो ईस्ट मोर का मामला हो, बाइफिकेशन ऑफ सूडान की, चाहे वो और मसले हों जो कि सॉल्व हुए हैं, चाहे वो ईस्ट और वेस्ट जो जर्मन वॉल है उसके बारे में हो, बहुत से हैं। वी नीड टू गेट एम्पेरिकल एविडेंसेस ऑन सच इश्यूज, जिसके थ्रू कि हम ये रियलाइज हमें हो कि हम लोग अपने मसले को हल करने के लिए कौन कौन से सॉल्यूशंस हैं। इसके अंदर बहुत सी आप ये भी देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ फेलियर्स भी हुए हैं डायलॉग के अंदर बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। जफर साहब, मैं एक और बात करना चाहूँगा मोहतरमा से। थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग मी द चांस। मोहतरमा, मैं आपसे ये थोड़ी सी सूरत हाल जो है कोविड की, हमें किसी की तरफ से या गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से या गवर्नर साहब की तरफ से लेटर्स आते रहते हैं कि कोविड 19 पे आप कुछ सेमिनार्स करवाएं, आप टेररिज्म पे करवाएं, लेकिन हमें आज तक कभी किसी ने ये नहीं कहा कि आप कश्मीर इशू के लिए, जिस तरह गवर्नमेंट कॉलेज ने बनाई है एक सोसाइटी, तो आप कश्मीर इशू के लिए आप सोसाइटी बनाएं जो वो उजागर करे सोसाइटीज़ को। हम बाकी मुख्तलिफ काम करते रहते हैं एज पर द डायरेक्शन ऑफ द गवर्नमेंट, लेकिन इस तरह की कभी कोई डायरेक्शन नहीं आई सिवाय इसके कि 5 फरवरी को आप इस तरह आप सेलिब्रेट करें और वो कश्मीर इशू के लिए बात करें। लेकिन एक जिस तरह आपने परमानेंट सोल्यूशन निकाला है और गवर्नमेंट कॉलेज ने उसको हाईलाइट किया है कि कश्मीरी सोसाइटी बनाई है जो ये पूरा साल ये काम मुख्तलिफ वक्तों में करती रहेगी एज द अदर कमेटीज आर डूइंग दैट। इस तरह ड्रामेटिक सोसाइटी है वो ड्रामा करवाती है हर साल, डिबेटिंग सोसाइटी डिबेट्स कराती है, इसी तरह कश्मीरी सोसाइटी जो है वो कश्मीर के बारे में प्रोग्राम कराएगी। तो वो क्यों नहीं इस तरह होता कि कंट्री लेवल पे या प्रोविंस लेवल पे कम अज़ कम कि ये इसको ऑफिशियल किया जाए कि हर जिस तरह हम बाकी काम करते हैं उसी तरह इस काज को भी हम हाईलाइट करें, स्टूडेंट्स को बताएं कि ये क्या मसला है। और यकीन जाने कि जो मेरी अपनी परसेप्शन है, मे बी रॉन्ग, कि बहुत से लोगों को पता भी नहीं है इस बात का, सिवाय इसके कि ये आज 8-10 महीने में ये बहुत ज़्यादा मसला हाईलाइट हुआ है और ये लॉकडाउन और कर्फ्यू शुरू हुआ है और ये अभी 3 दिन पहले ये जो 3 साल बच्चे का वाकया हुआ है, तो ये हाईलाइट हुए हैं। लेकिन ओवरऑल कश्मीर इशू है क्या, इसका सलूशन क्या होना चाहिए, इसकी इम्पॉर्टेंस क्या है, ये पाकिस्तान के लिए क्यों ज़रूरी है, इस पे सेमिनार्स वेबिनार्स वगैरह होने चाहिए अंडर द सुपरविजन ऑफ द गवर्नमेंट। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं। पहले तो यही होता था कि हम गवर्नमेंट को सजेशंस, मैं भी दे रही होती थी, हमारी पूरी टीम है वेल विशर्स की जो चाहते हैं कि हम इस पे काम करें, मगर फिर मैंने रियलाइज़ किया कि मैं खुद यहाँ पर हूँ, मैं खुद एक पाकिस्तानी भी हूँ और मैंने एक पूरी एक स्ट्रगल के साथ शादी की है। जब मैंने यासीन साहब के साथ फैसला किया टू मैरी हिम, और ये मेरी अपनी, मैंने समझा ये रिस्पांसिबिलिटी है, अगर मैंने अपनी ज़िंदगी कुर्बान कर दी है, अपनी सारी खुशियाँ गम कश्मीर के नाम डेडिकेट कर दी हैं, तो ये मेरी सबसे पहले रिस्पांसिबिलिटी है कि मैं आवाम में जाऊँ, मुझे कौन अरेस्ट कर रहा है, मेरे पे कौन सा कर्फ्यू लगा हुआ है, मेरी आवाज़ कौन दबा रहा है। आई एम इन अ फ्री कंट्री इन अ सॉवरन नेशन राइट नाउ वेयर द पब्लिक ऑफ पाकिस्तान लव्स कश्मीर कॉज एंड दे लव अस अनकंडीशनली एंड द रिस्पेक्ट दैट आई गेट। फिर मैंने और मेरी वालदा ने यही डिसाइड किया कि हमने पूरे पाकिस्तान के अंदर एक लोगों के अंदर एक अवेयरनेस की तहरीक चलानी है, एक ग्रास रूट तहरीक चलानी है,
रिगार्डलेस कि आप किस रिलीजन के हैं या किस सियासी पार्टी के हैं, मगर आपने कश्मीर कॉज को सपोर्ट करने के लिए हमने एक एक मुहिम चलानी है। और फिर हमने सिग्नेचर कैंपेन भी स्टार्ट की शकरगढ़ बॉर्डर से, और जब मेरी बेटी जो 8 साल की है, शी वाज जस्ट अ फ्यू मंथ्स ओल्ड, तो वहाँ पे फायरिंग शेलिंग हो रही थी, तब हमने वो स्टार्ट की थी कि यही वो मसला है जिसकी वजह से वर्किंग बाउंड्रीज पे पाकिस्तान में प्रॉक्सीज या पूरे खित्ते की तबाही या कश्मीरियों का जेनोसाइड हो रहा है। तो पुरमन हल हम चाहते हैं और कश्मीरियों की मंगों के मुताबिक। तो जब तक ये सियासी तरीके नहीं चलेंगी पाकिस्तान के अंदर जिसमें सबको यूनिफाई नहीं किया जाएगा, देखिए सिर्फ सियासत ये नहीं होती कि इलेक्शंस होते हैं, ये रेवोल्यूशनरी सियासत की मैं बात करी हूँ जिसके अंदर इलेक्शंस और नो इलेक्शंस का मीनिंग ही होता है, ये उससे कहीं अबव होते हैं। फादर ऑफ नेशन, मदर ऑफ नेशन का ये स्ट्रगल के जो रुतबा है ये ऐसे ही नहीं मिल जाता, ये अगली नस्लों के लिए कुर्बानी दी जाती है, और ये जितनी अजीम कुर्बानी होती है उतना ही उसका सिला भी मिलता है। तो इस वक्त पाकिस्तानी अवाम ने, पाकिस्तानी पढ़े लिखे यूथ ने, सबसे पहले पढ़े लिखे स्कॉलर्स ने, इंटेलेक्चुअल्स ने, प्रोफेसर्स ने, एकेडेमिया ने अपना रोल प्ले करना है। मुझे कोई गवर्नमेंट तो कुछ नहीं कह रही कि आपने करना है, वो अपनी तरफ से कर रहे हैं, मगर मैं समझती हूँ कि सबसे बड़ा जो वैक्यूम है कि हम अवाम के अंदर जाएं, सिर्फ गवर्नमेंट की तरफ से, वो खुद जब देखेंगे कि एक समुंदर लोगों का कश्मीर के ऊपर बात कर रहा है, उस पर प्रेशर पड़ेगा उनके ऊपर, चाहे वो सोशल मीडिया हो, चाहे वो प्रोटेस्ट हो, चाहे वो बड़े बड़े जलसे हों, चाहे वो लेक्चर्स हों, चाहे वो एडिटोरियल्स हों, चाहे वो रिसर्च पेपर्स हों डिफरेंट कैंपसेस यूनिवर्सिटी से आने वाले, चाहे वो कश्मीर सोसाइटीज हों, और उसमें आप जैसे प्रोफेसर्स ने ही अपना वो हिस्टोरिकल रोल प्ले करना है। कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना के पास कौन सी गवर्नमेंट, उन्होंने वो खुद फैसला किया, उनके साथ पढ़े लिखे लोगों ने उनको ज्वाइन किया, और फिर उसी तरह मकबूजा जम्मू कश्मीर में भी यही है। तो जज्बे की बात होती है और टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी हम खुद लें। हम लोग उनको बाद में देखेंगे, उनको भी हम सजेस्ट करते रहेंगे, मगर इंशाल्लाह एक दिन आएगा कि पूरे पाकिस्तान में एक परमानेंट वेव होगी। एक सेंटिमेंट होना एक अलग बात है, और एक वेव को अलाइव रखना, एक सियासी तहरीक को अलाइव रखना, अगर कश्मीर में 2 दिन भी तहरीक रुक जाए तो मूवमेंट कैसे चलती है। तो उतनी मुश्किल हालात तो यहाँ नहीं है कि दुश्मन की आर्मी हमारे ऊपर बंदूकें तान के खड़ी हुई है। सो वी नीड टू वर्क ऑन इट। और मैं थोड़ी सी आपसे बेग लीव भी करूंगी क्योंकि आज बुरहान की शहादत का दिन है, बहुत से टॉक शोज हैं और बहुत सी कमिटमेंट्स हैं, तो मैं आई एम ऑनर्ड कि आप लोगों ने इतना टाइम दिया आपकी यूनिवर्सिटी ने, और इंशाल्लाह आई होप कि मैं इन पर्सन भी प्रोफेसर जफर साहब के साथ और हमारी पूरी टीम पीस एंड कल्चर की हम आए आपके यहाँ, और हम लोग वहाँ पे बकायदा एक सिग्नेचर कैंपेन भी लॉन्च करें, और ये सिग्नेचर कैंपेन लाखों और करोड़ों में फैलेंगी कि हम यूएन के मुताबिक हम इस मसले का हल चाहते हैं, यूएन की करारदादों हम अपना राइट क्यों छीने। यूएन नहीं बोलता, मगर जो अवामी तरीके जब चलती हैं तो बड़े बड़े बुत गिर जाते हैं, तो हमने गिव अप नहीं करना। ये हमने अपनी हिस्ट्री से भी यही सीखा है कि जिन स्ट्रगल्स या जिन रेवोल्यूशंस के अंदर कंसिस्टेंसी होती है, जिनके अंदर कन्विक्शन होती है और विल रहती है, वो 100% उनको आजादी मिलती है। तो अब सारी की सारी जो जिम्मेदारी है वो पाकिस्तान की अवाम पर है, सबसे पहले और खास तौर पर पढ़े लिखे तबके पे जो प्रोफेसर्स हैं। हिस्ट्री कभी माफ नहीं करेगी हमें अगर हमने अपना रोल इफेक्टिवली नहीं प्ले किया, और हमने यूनाइटेड होकर प्ले करना। बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का। थैंक यू जी, अल्लाह हाफिज। थैंक यू सो मच मिस मिशाल। ऑन बिहाफ ऑफ एचयू एंड ऑल पाकिस्तानी, आई वांट टू गिव ऑल कश्मीरीज अ मैसेज दैट वी आर स्टैंडिंग विद यू शोल्डर टू शोल्डर इन योर स्ट्रगल टू अचीव पीस, सिक्योरिटी एंड रिस्टोर लाइवलीहुड्स इन योर होमलैंड। I would like to thank all of you for being a part of today's live session. Now, I would like to invite Professor Dr. Muhammad Khalid Parvez Saab for word of thanks. Bismillahirrahmanirrahim. Muhtarma, we are extremely thankful for your visit to Hajveri University. Hajveri University is always open for you and we always stand with you. Thank you very much once again. Allah Hafiz. Thanks.